जब आप अपनी गर्दन को क्रैक करते हैं तो यह आपके जोड़ों को हिलाने मजबूर करता है, जो तरल में छोटे हवा के बुलबुले को फटने का कारण बन सकता है, जिससे पॉपिंग ध्वनि उत्पन्न होती है। लेकिन अगर आप अपनी गर्दन को बहुत जोर से मोड़ते हैं तो आप रक्त वाहिका की परत को फाड़ सकते हैं। कभी कभी यह फटने से रक्त थक्का बन सकता है, जो फिर आपके मस्तिष्क की ओर बढ़ सकता है। वहां पहुंचने पर थक्का रक्त प्रवाह को रोक सकता है और स्ट्रोक का कारण बन सकता है।